हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अननोन बॉय बरून के बारे में। चैनल का बैनर ऐसे लगा कर रखा जैसे अभी मूड मर के आया हो। चलिए स्टार्ट करते बिना किसी बकचोदी के। खबरदार, दिल्ली में आया एलियन। लगता है दिल्ली में एलियन आ गया। भोसड़ी के तुम्हारे यहाँ एलियन आया, तेरा मौसी नहीं कि तू इतना खुश हो रहा है। दिल्ली में एलियन आ गया। अब तुम ही बताओ, तुम्हारे यहाँ एलियन आ जाएगा तुम क्या करोगे? चाय पीते हुए तुम मस्तू मारोगे? एलियन की माँ की चूत। साहब एलियन छोड़ो, अपनी नौकरी पे ध्यान दो। एक भी क्रिमिनल नहीं पकड़ा है तुमने। भोसड़ी की वो एलियन है, कुत्ते का पिल्ला नहीं कि तू ऐसे बोल रहा है। साहब एलियन छोड़ो, लेकिन एक सेकंड दो। एक भी क्रिमिनल नहीं पकड़ा है तुमने। लो बहन चो, देख भी क्रिमिनल नहीं पकड़ा, 2 स्टार है। 2 स्टार काहे के लिए? झाट छीनने के लिए।